हेलो गाइज, आप सबके सामने देखिए ये क्या है। ये है स्टीम इनहेलर। इसको हम कैसे यूज करते हैं, इससे फ़ायदे क्या हैं। जैसे कि कॉमन कोल्ड हो गया, ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम, सिनोसाइटिस की प्रॉब्लम, हे फीवर, अस्थमा, लैरेंजाइटिस, थ्रोट इरिटेशन, स्टिफी हेड, इसमें देखो लिख रखा है। और ये कैसे यूज किया जाता है आपको मैं बताने जा रही हूँ। और इससे आपको फ़ायदा भी मिलता है। जैसे कि कॉमन कोल्ड वगैरह हो गया, ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम में, तो आप स्टीम इससे ले सकते हैं। और कैसे यूज करना है मैं आपको बता रही हूँ। और मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। हम पानी कितना लेते हैं, मिनिमम यहाँ तक होगा, मैक्सिमम यहाँ तक। और पानी अब हम इसमें, ये आपका जग टाइप सा दिख रहा है, इसमें हम पानी डाल देंगे, ये देखिए। और फिर इसके बाद में इसको हम बंद कर देंगे अच्छे से। फिर इसके बाद में हम स्विच में लगा देंगे ये प्लग। फिर उसके बाद में हम ये इस पे लगा देंगे इसको, देखिएगा ऐसे। और फिर स्विच को हम ऑन कर देते हैं। देखिए स्टीम निकलना स्टार्ट हो गई। और इसको हम ऐसे करके ये देखिए स्टीम निकल रही है। कम से कम आपको 5 मिनट स्टीम लेनी है। फिर हम स्विच ऑफ कर देंगे। ये पूरा फेस के लिए था। और अगर हमें नोज से लेना चाहते हैं तब हम इसको ऐसे लगाएंगे और ये वाला इसको ऐसे लगा देंगे। फिर हम स्विच ऑन कर देंगे और फिर से स्टीम निकलना स्टार्ट हो जाएगी। और ऐसे स्टीम हम ऐसे लेंगे। आपकी जो भी दिक्कतें कोल्ड वगैरह से हैं, आपको काफ़ी रिलीफ मिलेगा इससे। ये देखिए स्टीम निकल रही है। Thanks for watching this video.